डिसाइड किया ये 15 दिन का ही टाइम है मेरे पास, जितना भी टाइम है मैं उसमें अपने पूरी एनर्जी डाल देती हूँ, पूरी जान झोंक देती हूँ। 15 दिन में मैं कौन सा यूपीएससी निकाल लूँगी जब मैंने 2 बार इतनी प्रिपरेशन के साथ मेरा मार्क्स से थोड़े मार्क्स से रह गया, तो 15 दिन में तो बिल्कुल इम्पॉसिबल था। कभी मेरा ये हमेशा से गोल नहीं था कि मुझे यूपीएससी क्रैक करके एक ऑफिसर बनना है। मुझे पता नहीं मैं किस हालत में जाके एग्ज़ाम दे के आई हूँ, क्योंकि इतने दिनों की नींद और कुछ भी नहीं पता मुझे, बस मैंने एग्ज़ाम दे दिया किसी भी तरह करके। मेरे दिमाग में बस ये चीज़ थी कि गिव अप नहीं करना है।